अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मन्नान, होमियो फिजिशियन। आज हम बात करेंगे ज़ंजीबर किस तरह की मेडिसिन है और उसके क्या क्या फ़ायदे हैं और होमियो में जो किन किन मर्ज़ पे इस्तेमाल होती है। ज़ंजीबर जो है ये अदरक से तैयार होती है। ये आपको पता ही है अदरक कितनी इफ़ेक्टिव चीज़ है और इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं और हम इसको अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत इस्तेमाल करते हैं। तो ये अदरक से मिली हुई यानी तैयार हुई मेडिसिन है। ये अदरक से जब तैयार होती है तो इसकी हिफाजत जो है और ज़्यादा बढ़ जाती है, जिस वजह से ये होम्योपैथिक में मदर टिंचर में तैयार करके इस्तेमाल की जाती है। और ये इस्तेमाल किस लिए की जाती है वो बताऊँगा और इसका इस्तेमाल करने का तरीका क्या है वो भी बताऊँगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ये किन किन मर्ज़ पे इस्तेमाल होती है। सबसे पहले तो ये खांसी में बहुत इफ़ेक्टिव है। अगर आपको कफ़ और प्रॉब्लम हो तो आप कफ़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। कफ़ अगर आपको इस तरह की हो कि आपका जो बलगम है वो निकल ना रहा हो और आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक प्रॉब्लम हो यानी सांस लेने में भी मुश्किल हो और आपको गले में अगर दिक्कत हो यानी गला जो है आपका बैठता हो और आपका गला जो है वो भारी हो गया हो तो उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और इसके अलावा अगर आपको नोज़ का प्रॉब्लम है यानी नोज़ बंद रहता है, आपका नाक जो है बंद रहता है और उसमें अगर ब्लॉकेज आ गई है और म्यूकस जम गया है और रास्ता जो है वो बंद हो गया है तो उसमें आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और इसके अलावा अगर आपको ब्रोंकाइटिस का मसला है तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। गले में अगर आपके जो प्रॉब्लम है कि सोजिश वगैरह आई हुई है तो उस सोजिश को ख़त्म करने के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और इसके अलावा अस्थमा के केसेस में भी इसको इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और इसके अलावा अगर आपको गैस का प्रॉब्लम होता है, गैस का अगर प्रॉब्लम होगा तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। कब्ज़ का अगर आपको प्रॉब्लम है, इंडाइजेशन का प्रॉब्लम है या फिर तेज़ाबियत का प्रॉब्लम है उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। और इसके अलावा यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन यानी पेशाब के नाली में अगर कोई इन्फेक्शन आ गई है तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा यूरिन में कोई अगर प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन है तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और ख़ासकर मर्द हज़रात जो हैं वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अगर उनको डिज़ायर जो है वो ख़त्म हो गया है यानी उनका एक्साइटमेंट जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है तो उसके लिए आप इसको इस्तेमाल में ला सकते हैं, तभी ये बहुत ही इफ़ेक्टिव काम करती है। तो ज़ंजीबर जो है ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अभी आपको बताया कि ये किस तरह हमारे जिस्म में असर करती है और ये किन किन मसलों में इस्तेमाल होती है। तो ये हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक में इस्तेमाल करते हैं और सेक्सुअल सिस्टम में भी इस्तेमाल करते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रबल्स में भी इसको इस्तेमाल करते हैं और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स में यानी किडनी का फंक्शन अगर सही ना हो तो अब भी इसको इस्तेमाल में लाया जा सकता है। और अगर आपको नोज़ में ऑब्स्ट्रक्शन फ़ील होती है, ड्राइनेस फ़ील होती है और इचिंग फ़ील होती है और इस तरह की अगर प्रॉब्लम है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका पेट जो है वो हैवी सा रहता है और अगर आपको ब्रेड या टोस्ट खाने के बाद अगर आपको जो पेट है वो हैवी फ़ील होता हो तो जैसे आपका मैदे में कोई स्टोन पड़ा हुआ है इस तरह का अगर आपको फ़ील होता हो तो आप इसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो इसको इस्तेमाल से आपका यह मसला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और इसके अलावा अगर आपको कॉलिक का मसला है और या फिर डायरिया का मसला है, लूज़ मोशन लगे हुए हैं तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर एक्सट्रीमली लॉस बॉवल्स हो जाए यानी आपका जो अंतड़ियाँ हैं उनकी मूवमेंट जो है वो अगर बिल्कुल हल्की पड़ जाए तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा डायरिया जो है उसके लिए भी इफ़ेक्टिव है, जब खासकर अगर डायरिया फ्रॉम ड्रिंकिंग बैड वाटर यानी आपका जो डायरिया है किसी अगर गंदे पानी से अगर हो चुका है, अगर आपने कोई इस तरह का पानी पिया है जिसमें बैक्टीरिया वगैरह थे तो अगर उसकी वजह से आपको डायरिया हुआ है तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और इसके अलावा अगर आपको पखाना करते हुए अगर आपको हार्डनेस फ़ील होती है या फिर पेनफुल सोर का आपका मसला है तब भी इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एनस जो है और रेड हो गई है या फिर उसकी सूजन हो गई है, इन्फ्लेमेशन हो गई है
तो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यूरिनरी ट्रैक में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें आपका अगर फ्रीक्वेंट डिज़ायर हो जाए पेशाब करने में, अगर आपको प्रॉब्लम हो तो यूरिनेट यानी स्टिकिंग प्रॉब्लम हो या फिर बर्निंग प्रॉब्लम हो, जलन होकर आता हो, तो उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और येलो डिस्चार्ज फ्रॉम यूरिथ्रा यानी अगर आपके पेशाब के रास्ते में येलो किस्म का डिस्चार्ज हो, अगर आपका यूरिन खासकर थिक हो यानी उसमें अगर येलो कलर का डिस्चार्ज हो और साथ में वो गंदला भी हो, टर्बिड हो और साथ में थिकनेस हो, जैसे कि किसी चीज़ की स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इस तरह अगर यूरिन की ग्रेविटी ज़्यादा बढ़ी हुई हो तो अभी इसको आप इस्तेमाल में ला सकते हैं। और इसके अलावा अगर टाइफाइड के वजह से आपका जो मसला हुआ हो, ख़ासकर यूरिनेशन जो है टाइफाइड के बाद इस तरह की हुई हो, तो अभी इसको आप इस्तेमाल में ला सकते हैं। और इसके अलावा आपको मैंने बताया कि ये मर्दों की भी मेडिसिन है। अगर मर्दों में सेक्सुअल डिज़ायर या एक्साइटमेंट का प्रॉब्लम हो और पेनफुल इरेक्शन हो और इचिंग अगर वहाँ पे होती हो तो उसके लिए इस्तेमाल में ला सकते हैं। और इसके अलावा रिस्पायरेटरी ट्रैक में अगर आपको हॉर्नेस का प्रॉब्लम हो, गले में अगर आपको गला बैठ गया हो और इसके अलावा ब्रीथिंग जो है वो डिफ़िकल्ट हो यानी सांस लेने में दिक्कत होती हो, अस्थमा का प्रॉब्लम हो गया हो, और इसके अलावा अगर एंग्जाइटी का प्रॉब्लम हो साथ में, तो इसके लिए बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन होती है। अगर आपके गले में कोई भी अगर ड्राइनेस है या कफ का मसला है तो भी आप इसको इस्तेमाल में ला सकते हैं, बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। लास्ट में अगर आपका जोड़ जो है जॉइंट जो है वो दर्द करते हैं, वेरी वीक इन ऑल जॉइंट में भी इसका इस्तेमाल बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन होता है। और इसके अलावा क्रैम्प्स इन सोल एंड पॉलम्स में भी ये बहुत ही इफ़ेक्टिव काम करती है। तो अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं इन मसलों में तो आपको बहुत ही फ़ायदा देती है। तो अगर आपका मसला है कोई भी इस तरह का जिसमें गैस का मसला हो जाए या फिर अनडाइजेशन का मसला हो जाए, तो आप इसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। अब मैं बताता हूँ उसके इस्तेमाल करने का तरीका कि इसको किस तरह इस्तेमाल करना है। इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको मदर टिंचर में इस्तेमाल करना होता है और इसको आपने 20 ड्रॉप जो है 1/4 यानी 1 कप के चौथे हिस्से में आपने इसको 20 ड्रॉप को डालना है। पानी आपने लेना है चौथा हिस्सा 1 कप का, यानी 1 कप का चौथा हिस्सा पानी का हो, आधा कप से थोड़ा कम यानी पानी हो, और उसमें आपने 20 ड्रॉप इसके डालने हैं और सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करना होता है। इसलिए तो आपको इस्तेमाल करने के बाद बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। इसको लगातार इस्तेमाल करना है, तकरीबन आपने इसको 2 से 3 महीने इस्तेमाल करना है। अगर आपका मसला पुराना है तो आप उस हिसाब से इसको और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अगर आपका मसला शुरुआत में ही आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपको तकरीबन 10 से 15 दिन इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि नए आने वाले वीडियो में आपको आने का मौका मिले और नया कुछ सीखने का मौका मिले। अगर किसी को समझ ना आए तो वो कमेंट सेक्शन में मुझे मैसेज कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में होता है, वहाँ से आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, स्क्रीन पर भी आ रहा होगा। और भी कोई मालूमात हासिल करने के लिए आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो मेरी नई वीडियो आने वाली है तो आप लाजमी सब्सक्राइब बटन जो है साथ में बेल आइकन का बटन दबा लिया करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपको दोबारा आने का मौका मिल सके। तो ये था आज का वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। अल्लाह हाफिज़।